पंजाब में सूरज ने आग बरसाना शुरू कर दिया। बारिश से मुताल्लिक महकमा मौसमियात की पेशगोई। सूबाई दारुल हुकूमत समेत सूबे भर में सूरज सवा नेज़े पर आ गया। शदीद गर्मी से शहरी बेहाल होने लगे। लाहौर समेत तमाम अजला में मौसम खुश्क होने की वजह से गर्मी की शिद्दत मज़ीद बढ़ती जा रही है। शदीद गर्म मौसम की वजह से घरों और दफातर में एयर कूलर और एयर कंडीशनर्स का इस्तेमाल बढ़ने लगा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 40 डिग्री तक जाने के इम्कानात हैं। अलावा अज़ीं मौसमियाती माहिरीन ने पेशगोई की है कि आइंदा 2-3 दिन तक पंजाब में बारिश का कोई इम्कान नहीं है, जबकि मौसम खुश्क रहेगा और गर्मी की शिद्दत में भी बतदरीज इजाफा होगा।